गंजू मैम प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही जोरी बात करनी है। गंजू मैम प्लीज फोन को रिसीव करें और बात करें। गंजू मैम प्लीज पिक अप द कॉल। आपका ध्यान किधर है? गंजू मैम प्लीज पिक अप द कॉल। अर्जेंट बात करनी है, प्लीज बात को समझें और फोन को रिसीव करें। गंजू मैम प्लीज फोन को रिसीव करें और बात करें।